व्यक्तिगत आरोप नहीं किसी के ऊपर। साथियों, व्यक्तिगत आलोचना करना, गाली गलौज करना, कठोर शब्द बोल देना बड़ा आसान काम है। ये बहुत जरूरी है। मुंह से निकली हुई बात कभी वापस नहीं आती। अपमान कर देना, छोटी मोटी बात बोल देना, आप सब जानते हो मेरे बारे में क्या क्या बोला। क्या बोला? जो कहे बोला वो बताना। और मैं कोई मास्टर नहीं, लेकिन मैं आपके बीच में आया हूं, आपसे उम्र में बड़ा हूं, इसलिए मेरा दायित्व बनता है। मैं आपसे बड़ा हूं, मेरा दायित्व बनता है मैं आपको सही बात बोलूं, आपके संस्कारों को जगाऊं। आपकी परवरिश ऐसी होनी चाहिए कि आप लोगों का मान सम्मान करो, लोगों को इज्जत बख्शो, और इज्जत दोगे तो इज्जत मिलेगी। जब जब मैं प्रचार करता हूं मैं उनका धुआं निकाल देता हूं। तो राजनीति में, लेकिन मेरे विरोधियों का जो मेरा विरोध करते हैं, मैंने हमेशा उनका मान सम्मान दिया है। मैंने उनके प्रशासनिक कार्रवाइयों को, उनकी नीतियों को, उनके कानूनों को, उनके काम करने के तरीकों को और उनके भ्रष्टाचार को मैंने उजागर किया। मैंने कभी भी अपने विरोधियों के सामने उन शब्दों का प्रयोग नहीं किया जो शब्द मैं अपने लिए नहीं सुनना चाहता। अच्छा फॉर्मूला है, आप ध्यान से सुनो। जो शब्द, जो बातें आप अपने लिए नहीं सुन सकते, वो औरों को नहीं बोलनी चाहिए। आप में से कुछ लोगों को याद होगा, कुछ की जानकारी होगी, मैं आपसे पूछना चाहता हूं, कांग्रेस अध्यक्ष के नाते उन 5 सालों में हमारी मेहनत में कोई कमी देखी ना आपने? मेहनत खूब करी, वो हाँ कि ना? संघर्ष में कोई कमी देखी? रुको, मेहनत में कोई कमी नहीं। नारेबाजी मत करो, मेरी बात को ध्यान से सुनो। रुको भाई, और सिर्फ जवाब देना, मेहनत में कमी दिखी? नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें, और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए न्यूज़ 24।